दिया बाती हजारों रोशनी, घुल घुल जाए हवा में चाशनी। है सेवा का जुनून क्या छोटा क्या बड़ा, कुछ कर गुजरने का फितूर जब चढ़ा। एक समय की बात है, चिंटू पार्क में वॉक कर रहा था। हाय, माय नेम इज चिंटू, हाउ आर यू? चिंटू इज ईटिंग अ कैंडी। ओ, आई लव कैंडी, ला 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 ला, डू यू लव कैंडी? ओ, मुझे रैपर कहाँ फेंकना चाहिए? आई थिंक मैं इसको कहीं भी फेंक सकता हूँ। चिंटू की मम्मा ने उसे देखा और वहाँ पर आ गई। मम्मा, मैंने देखा तुमने कचरा पार्क के ग्राउंड में फेंक दिया है। क्या तुम्हें पता है गार्बेज फेंकने से वाटर फ्लो रुक जाता है? तभी पेड़ काटने की आवाज आती है, टक टक। अरे तुम ये क्या कर रहे हो? अरे मैडम क्या करूं, कंपनी का ऑर्डर है। अरे भैया, पेड़ तो हमें ऑक्सीजन, खाना सब कुछ देते हैं, अब मैं क्या करूं? अरे चिंटू, अब तुम इसे दोबारा मत करना। उसकी मम्मा चली गई, लेकिन चिंटू ने फिर से कैंडी खाकर रैपर वहीं फेंक दिया। ओ, कितना मजा आ रहा है कैंडी खाने के बाद। एक दिन बहुत तेज बारिश हो रही थी, तूफान आ रहा था और बिजली भी कड़क रही थी। चिंटू बहुत डरा हुआ था और वो रोने लगा। प्लीज प्लीज हेल्प मी, मुझे कोई बचाए, मुझे कोई बचाए। चलो चिंटू, हम किसी सेफ प्लेस पर चलते हैं। हाँ हाँ मामा। दोनों सेफ प्लेस पर चले गए। एक बड़ी सी वेव ने सब कुछ खत्म कर दिया। थोड़ी देर बाद बारिश बंद हो गई, सब कुछ नॉर्मल सा लगने लगा और सूरज दिखाई दिया, लेकिन सब कुछ तहस नहस हो गया था। हर जगह गंदगी और पानी फैल गया था। चिंटू वापस वहीं पर आ गया जहां पर पहले था। ओ, ये तो बहुत बुरा हुआ। बेटा, ये सब हमारी करने का ही फल है। अब चिंटू को अपनी गलती का एहसास हो रहा था। सॉरी मम्मा, अब मैं अपने एनवायरनमेंट को बचाने की कोशिश करूंगा। चलो हम अब कुछ नए पौधे लगाते हैं, ये हमें ऑक्सीजन देंगे और हमारी हवा को साफ रखेंगे। ओके मम्मा। तूफान के कुछ दिनों बाद पेड़ दोबारा हरे भरे हो गए। अब चिंटू बहुत खुश था और अपनी मम्मा की सब बात मानने लगा। उसे रियलाइज़ हुआ कि पेड़ काटने से और कचरा कहीं भी फेंकने से बहुत मुश्किल आ सकती है। और एक दिन चिंटू फिर से कैंडी खा रहा था। हे हे, पेड़ दोबारा हरे भरे हो गए, अब मुझे पता है रैपर कहाँ डालना है। अरे वाह मेरा प्यारा बेटा। कहानी खत्म हो गई, लेकिन ये अंत नहीं है, ये शुरुआत है अपनी मदर अर्थ को बचाने की और उसे साफ सुथरा रखने की। सेव एनवायरनमेंट एंड सेव लाइफ।